डिस्ट्रीब्यूटर ऑन व्हील्स के नाम से ये स्पीकर सॉकेट आता है, जिसमें कि ये फायर प्रूफ स्पीकर वायर है, और जो इसका सॉकेट है ये भी फायर प्रूफ है। इसमें आप देख सकते हैं ये फुल कॉपर वायर है एंड इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा है, बाकी कंपनी के स्पीकर वायर से बहुत ज़्यादा लेंथ है इसकी। और इसको मैं आपको काट के दिखाऊंगा और कंपेयर करके दिखाऊंगा इस स्पीकर वायर के अंदर और बाकी नॉर्मल वायर के अंदर क्या फ़र्क है। ये मैंने कट कर दिया है और इसको मैं छील के दिखाऊंगा आपको। आप देख सकते हैं इसमें फुल कॉपर है, और इसके कॉपर के गेज जो है ये बाकी कंपनियों से बहुत ज़्यादा होता है, और ये फायर प्रूफ वायर है। आप देख सकते हैं इसमें फुल कॉपर वायर के अंदर अवेलेबल है। और इसको मैं अभी आपको जला के दिखाऊंगा, तो आप देख सकते हैं इसको। देखिए, ना कोई धुआं निकलता है और ना ही तार जलता है। और यही अगर मैं किसी लोकल तार को अगर जलाता हूँ, ये हमारे पास एक लोकल तार है, इसमें कॉपर देख सकते हैं। कुछ भी नहीं है इसके कॉपर में, और इसके कॉपर में आपको फ़र्क साफ दिख रहा होगा। और इस वायर को भी हमने जलाया था, ये देखिए। उतने ही देर हम इस वायर को भी जला के देखेंगे कि क्या फ़र्क आता है। ये देखिए, काला धुआं निकल रहा है और ये वायर जल गया। तो ये डिफरेंस है हमारे इस फुल कॉपर वायर के अंदर और इसमें। ये पूरी इंडिया में अभी डिस्ट्रीब्यूटर ऑन व्हील्स के नाम से ही आता है। इससे फ़ायदा ये है कि गाड़ी में कभी भी हमारी वायर के वजह से कभी भी आग नहीं लगेगी। आप देख सकते